हाय मैं रवि के बिंदास बोल में आपका स्वागत है। कुछ दृश्य महसूस किए जा सकते हैं, जैसे डूबता हुआ सूरज। इसे कोई सलाम नहीं करता, पर इसकी खूबसूरती उगते हुए सूरज से बेहतरीन है। ये माहौल, ये वातावरण, ये प्रकृति, ये सुंदरता उत्तराखंड में नहीं और जगह भी है। देखिए ये खूबसूरत वातावरण जब डूब रहा था सूरज। देखते रहिए रवि के बिंदास बोल। ऐसे दृश्य अगर आपने भी कैद हुए हैं तो जरूर हमें भेजें।